અમરેલીમાં આજે તમામ આ મજૂરો એકઠા થયા હતા અને રેલી સ્વરૂપે કલેક્ટર કચેરી ખાતે પહોંચી આવેદનપત્ર પાઠવ્યું હતું તેમની મુખ્ય માંગણીઓમાં માવઠાથી થયેલા નુકસાન યોગ્ય વળતર આપવું ભાગ્યાઓની વધુ મજૂરીમાંથી મુક્તિ કરવી મહિલાઓની સુરક્ષા સુનિશ્ચિત અન્યાય સમક્ષ વહેલી તકે છ જેટલા પડતર પ્રશ્નો નિરાકરણ લાવવા માટે ભાવ માંગણી કરી હતી तो हमारे साथ हमारे आदि, आदिवासी भाई बहुत ही संख्या में उपस्थित हुए थे और 1500 से अनगिनित लोग इकट्ठे हुए थे और बहुत ही संख्या में हमारी जो एकता दिखी है कलेक्टर महोदय के ऑफिस हम आवेदन पत्र देने के लिए गए थे तो हमने मांग करी है मावठे की वजह से फसल बर्बाद हुई है इस कारण हम सरकार से मांग कर रहे हैं कि अगर खेडूत लोगों को मुआवजा मिलता है 100 परसेंट मुआवजा खेडूत लोगों को मिलता है तो हमें भी 30 परसेंट हमारी मेहनत का मिलना चाहिए क्योंकि हमने भी मेहनत करी है तो हमारी भी मेहनत पानी में फिर गए क्योंकि मावठे की वजह से हम भी पैसे हमारे भी बसत नहीं हुए क्योंकि सेठ को सेठ ने जो उपाड़ दिया था हमको खाने के लिए इस वजह से वो तो ऊपर काटने वाले हैं सेठ तो हमारे पीछे भी कुछ बसत नहीं हुई इस कारण से कलेक्टर महोदय को हम आवेदन पत्र देने के लिए आए थे जो हमारी मांग थी और जो हमारे आदिवासी लोगों के साथ गुजरात के अंदर भेदभाव होता है जो पुलिस प्रशासन हमारे आदिवासी लोगों की बात नहीं मानती और उनकी एफ नहीं लेती इस बाबत में भी हमने कलेक्टर महोदय को बात हमारी रखी है और बाकी अन्य बहुत से मुद्दे हैं जो हमने हर हरेकवाड़ी विस्तार में जो हमारे आदिवासी भाई रहते हैं उनके लिए शौचालय स्वच्छता और होना चाहिए इस बात को लेकर महोदय के पास आए थे कलेक्टर महोदय को और ऐसे बहुत से अन्य मुद्दे हैं जो हमने आ, कलेक्टर साहब को दिए हैं।